अवतरित होकर भाग्य विधाता भाग्य हमारे जगा रहा। वेलकम वेलकम हाथी वेलकम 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 हाथी वेलकम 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 हाथी वेलकम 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 हाथी वेलकम। ओम शांति सिस्टर वेरोनिका। ओम शांति वेरोनिका। व्हाट आई शुड से सिस्टर वेरोनिका और वेडी व्हाट? The family calls me Wadi. Okay, Wadi. So, भाई और बहनों देखिए आज हमारे साथ वैडी बहन कहे या वेरोनिका बहन कहे मियामी से हमारे साथ है और आज अपना सुंदर अनुभव सुनाने जा रहे हैं। तो सिस्टर दिस इज सिस्टर गौतमी एंड शी इज फ्रॉम लेगोस एंड शी इज ट्रांसलेटर फॉर अस। ओके बिकॉज we are all our Hindi listener, so we need Dr. Saab. This is Dr. Jain Bhai, and Jain Bhai and Champa Ben both are an instrument for us here for Karini Bagh Fulwadi, Dr. Saab, and this is Shiv Kumar. I know you know him. Shiv Kumar Bhai, aap bhi welcome kare. Om Shanti. Shiv Kumar Bhai. Om Shanti. How are you? Oh, fine. How nice to see you. How nice to see you. आप तो पहले बहुत दिल्ली आते थे और आप विशेष आत्मा है, बाप समान बनने वाली आत्मा है, सर्विसेबल आत्मा है आप। हम आपकी जितनी महिमा करें उतनी ही थोड़ी है। I still don't speak Hindi. Sister, the brother is greeting you, welcoming you, and saying that he met you quite a few times as you were passing through, and also yes. He's appreciating that you are a very special soul, you are equal to Baba, and also how much ever we praise you, it is very less. Oh, the sweetness of the Bharat brothers is incomparable. You didn't translate, sister. Yeah, भारत के भाइयों की विशेषता है वो किसी से भी कंपेयर नहीं कर सकते, इतना ऊंचा। Their sweetness, their sweetness. Yes. बहुत ही मीठे हैं। हाँ। Sister, see the flowers, fresh flowers for you from Baba's garden, Lagos. From Baba's garden in Lagos. Yes. Wow, it's. I don't associate the flowers so much with Lagos because it's like a huge metropolis. I've been there before Gyan. So now you have come virtually. Now I've come virtually. And so I should welcome all of you to Miami, Miami. And for those of you who may not know, Miami is in Florida. Some people used to think Florida was a separate country, but it's not. It's the southernmost on the eastern side of the United States. And apart from it being the home of Mickey Mouse, Disney World, it's the only place, Miami and a little south of here, it's the only sub. I don't want to miss it. Vadi Behenji kehte hain ki main jahan se hoon, is jagah ka naam Miami hai. Miami, kuch log कई और समझते हैं, परंतु ये वाली जो जगह है ये फ्लोरिडा में है और ये वो जगह है जहां से मिकी माउस और इस तरीके के कार्टून कैरेक्टर्स की पैदाइश हुई है। तो ये यूनाइटेड स्टेट्स के दक्षिण तरफ है, अर्थात दक्षिण अमेरिका की में आता है और फिर यहाँ पे ये सब ट्रॉपिकल, आई डोंट थिंक एवरीथिंग आई कैन ट्रांसलेट, बट इट इज ग्रीन पार्ट, इजंट इट? इट इज द हॉटेस्ट. It is like Bharat. So we have mangoes and coconuts and bananas. यहाँ का मौसम इस तरीके से है, सब ट्रॉपिकल, पूरे अमेरिका के लिए ये सबसे ज्यादा सब ट्रॉपिकल रीजन है, अर्थात यहाँ भारत जैसा ही है, हमें आम भी मिलते हैं
और नारियल भी मिलते हैं इस तरीके के. भारत में जो चीजें मिलती है वो सभी यहाँ मिलते हैं. बहुत गर्म देश है. Yeah, all year round it's hot. Okay, so this is going to be the song, of course, that we often hear is Bachapan Ke Din Bhulana Dena. ये पूरा ही एक गीत के बारे में है और ये गीत है बचपन के दिन भुला न देना आज हंसे कल रुला न देना. So today I get to be reminded of my days of childhood. आज मुझे मौका मिला है मुझे बचपन की वो यादें ताजा करने के लिए आपके साथ. Thank you for inviting me into your homes. शुक्रिया आपने हमें निमंत्रण दिया आपके घरों तक पहुंचने के लिए. And I am sitting in Baba's house in Miami. मैं बाबा के घर में मायामी में बैठकर आप सबसे मिल रही हूँ. And so I hope everyone is comfortable. मुझे लगता है कि सब लोग बहुत ही सुख होकर बैठे हैं. Because I'm going to tell a story. क्योंकि मैं अब एक कहानी आपसे बताने वाली हूँ. Maybe it's too late in the evening for a cup of tea. शायद शाम की एक चाय की चुस्की के लिए शायद बहुत देर हो गई है. But it's a family member sharing with other family members. बस समझिए एक परिवार के सदस्य हम हैं तो हम एक परिवार के सदस्य होकर आपसे अपनी कहानी शेयर कर रहे हैं. Everyone's story is unique. हर एक की कहानी बिल्कुल अलग है भिन्न अलग है. And everyone likes to tell their own story. And हर कोई अपनी कहानी कहना चाहता है. There will be similarities. इन कहानियों में एक दूसरे से बहुत मिलता जुलता भी काफी चीजें होंगी. And then there will be things that will be special to each individual. कुछ चीजें कुछ बातें ऐसी भी होंगी कि हर एक के बिल्कुल ही अलग होगी और हर एक से बिल्कुल ही जुदा होगी. And so just a little bit of my background first. मेरे बारे में कुछ आपको क्या है मैं समझाती हूँ. I was born and brought up in Ireland. मैं मेरा जन्म स्थान और मेरा पालन स्थान अर्थात मैं जन्म भी ली और वहीं पे मैं पली बड़ी हूँ वो है आयरलैंड. And I was brought up in a traditional Roman Catholic home. मेरा जन्म बहुत ही धार्मिक और क्या कहते हैं ट्रेडिशनल कैथोलिक फैमिली में हुआ है. Means Christian. मतलब क्रिश्चियन है. हाँ मतलब क्रिश्चियन. So, but when I was very young, I had a sense of reincarnation. मैं जब बहुत ही छोटी थी जवान थी तब मुझे पुनर्जन्म के बारे में you got revelation vision? No, it was just I intuitively knew. Okay, मुझे अंदर से लग रहा था कि ये पुनर्जन्म काफी सत्य है. But this was not part of Christianity. तो जो क्रिश्चियन धर्म के बातों में पुस्तक में ये बातें बिल्कुल नहीं पुनर्जन्म को मानते नहीं है. So I could not share it with anyone. इसीलिए मैं किसी को बता भी नहीं सकती थी जो मेरी अंतरात्मा में मुझे लग रहा था. And as I grew, more and more my leanings were towards teachings from the East. इसीलिए जब उसके बाद में जैसे जैसे बढ़ती गई फिर मेरी जो सोचने की समझने की स्वीकार करने की बातें ज्ञान के विषय में वो मैं ईस्ट की तरफ meaning India. अर्थ है अर्थात भारत की तरफ मेरा ज्यादा झुकाव रहा. So I worked for the civil service.
ये तो आप समझ गए कि ये सिविल सर्विसेज में काम करती थी. एंड आई ऑलवेज हैड एन इंस्पिरेशन फॉर ट्रैवल. मुझे सदा ही ये बहुत ही उत्साह के साथ मतलब ट्रैवलिंग के लिए. यस एंड सो फ्रॉम आई वाज 20 until I was about 26, I traveled extensively. इसीलिए मैं 20 साल की आयु से लेकर 26 साल की आयु तक मैं बहुत जगह घूमती रही, अर्थात ट्रैवल करती. I was a traveler, not a tourist. मैं एक यात्री थी, परंतु मैं टूरिस्ट नहीं थी. Yes, I like this word yatri that you just used. मुझे ये शब्द बड़ा पसंद है, यात्री करके. And my last journey, I went through Europe, North Africa, West Africa, including Nigeria and Ghana. मेरी आखिरी यात्रा इस प्रकार रही कि मैं नॉर्थ अफ्रीका, वेस्ट अफ्रीका, नाइजीरिया, घाना इस सब से होकर गुजरी. व्हाट वाज द फर्स्ट वन सिस्टर? नो, यूरोप, यूरोप देन नॉर्थ अफ्रीका एंड वेस्ट अफ्रीका. वेस्ट अफ्रीका. एंड इट वाज व्हेन आई वाज इन घाना दैट आई रियलाइज्ड दैट इट वाज नॉट जस्ट दैट आई वाज एडवेंचरस. But I was actually looking for God. मैं जब इस जगह पे थी ऐसे नहीं कि मैं बहुत ही रोमांचक एडवेंचरस थी, परंतु मैं परमात्मा को खोज रही थी, ढूंढ रही थी. And when I came back to London in 1976, that's when I came in contact with the Brahma Kumaris. जब मैं वापस लंदन पहुंची, 1976 की बात है, तब मैं ब्रह्मा कुमारी के संग में आई. They had a tiny little house. Tennyson Road is famous. उनके पास बहुत छोटा सा घर था. Tennyson Road की वो जो घर मशहूर है ना यज्ञ में. And Daddy Janki had only been in England for 2 years. और उस वक्त दादी जानकी जी इंग्लैंड में सेवा करते सिर्फ 2 ही साल हुए थे. I first heard Sister Jayanti on the radio. सबसे पहले मैंने सिस्टर जयंती की प्रवचन मैंने सुना रेडियो पे. I had been practicing hatha yoga for many years. उससे पहले I wanted to learn meditation. उससे पहले कई साल मैंने हठ योग का अभ्यास किया और मुझे मेडिटेशन राजयोग जैसा एक योग मन का योग सीखना था. And in London at that time the people who were teaching meditation were charging a lot of money for it. उन दिनों में लंदन में मेडिटेशन सिखाने वाले बहुत ज्यादा पैसा क्या कहते हैं फीस के रूप में चार्ज करते थे. And although Sister Jayanti said that this was free, my attraction was to her voice. वैसे तो जयंती बहन ने कहा था कि ये जो राजयोग का पूरा 7 दिन का कोर्स है ये बिल्कुल निशुल्क है, परंतु मैं ज्यादा से ज्यादा निशुल्क से ज्यादा मैंने जयंती बहन की आवाज की तरफ आकर्षित थी. So I went to the center and I did the course. तो मैं सेंटर गई और मैंने ये कोर्स संपन्न किया. I loved the fact that there was no ritual. एक चीज मुझे बहुत अच्छा लगा कि यहाँ पे कोई भी औपचारिक तरीका नहीं थी, अर्थात स्थूल तरीका नहीं. Even when I was traveling and I would explore different spiritual groups and religions, when they said, "Let us pray," then I was looking for the door. जब उस वक्त भी ऐसे ही था जब मैं बहुत यात्रा करती थी, इधर उधर अलग अलग जगह गई और बहुत सारे आध्यात्मिक ग्रुप से भी मैं मिली और अलग अलग धर्म के अलग अलग जगह पे मैं गई और जब सब बातें वो जो करते थे वो मैं सुनती थी, पर जब प्रेयर की बात
प्रार्थना की बात आती तो वो ऐसे करते थे और तब मैं ढूंढती थी कौन सा रास्ता, क्या दरवाजा कहाँ है जहां मैं बाहर से निकल जाऊं। I believe that the soul intuitively knows what is right for it. मतलब अंदर से मुझे पक्का पक्का पता है कि क्या सही है क्या गलत है। Now, I did not easily become a Brahmin. और ये भी बात है, मैंने इतनी आसानी से ब्राह्मण भी नहीं बनी। Because in the same way that I knew that prayer or chanting or singing was not my next step, I was also afraid of joining, belonging to a group. क्योंकि जाहिर सी बात है, ये जो प्रार्थना है या भजन है या जाप करना है इत्यादि सभी तरीके मेरे लिए नहीं है करके मुझे अंदर से पता था। और it was the last one. I was afraid of belonging to a group. So, मैं एक एक ग्रुप और एक सेक्ट के बिलोंग करके रहूं, अर्थात एक संस्था में ऐसे ज्वाइन हो जाऊं, मुझे ये पसंद नहीं था। Because the feeling was that if I belong to one group, then it will close me from appreciating or understanding what other people have to say. तो क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था, लगता था कि अगर एक समूह, एक समुदाय से अगर मैं जुड़ जाऊंगी तो दूसरे धर्म या दूसरे जो संप्रदाय है उनको समझने से वंचित रह जाऊंगी। Of course, I didn't understand all of the gyan to begin with. क्योंकि ये तो जाहिर सी बात है, शुरुआत में मैंने ज्ञान को पूरा पूरा समझा ही नहीं था। But in the first week, the very first week, I became a vegetarian. परंतु ज्ञान में जैसे कोर्स किया, पहले हफ्ते में ही मैं शाकाहारी बन गई। And I would come to the center irregularly, not so regularly. मैं सेंटर पे आती थी परंतु लगातार नहीं आती थी, कभी कभी ऐसे आती थी। And daddy asked me, why don't you come more often, you know, for the murli? फिर दादी ने मेरे को बोला, तुम क्यों नहीं लगातार, मतलब कभी कभी से अच्छा है कि तुम हर रोज आती रहो मुरली सुनने के लिए। And so I told daddy, I don't like the murli, but I like you. तो मैंने सीधा सीधा दादी को बोल दिया, दादी मुझे मुरली बिल्कुल पसंद नहीं है पर मैं आपको बहुत पसंद करती हूँ। So I would come to hear daddy's class in the morning before the murli. तो मैं आती थी रोज सुबह मुरली से पहले, दादी अपना क्लास कराती थी, वो क्लास सुनने के लिए मैं आती थी। There was an immediate connection with daddy Janki. जैसे मैं उनको सुनती तुरंत मैं उनके मन से जुड़ जाती। Yeah, the feeling that this soul understood me. मुझे लगता था कि ये आत्मा मुझे बहुत अच्छा समझती है। My nature was a little rebellious. मेरा जो स्वभाव है वो थोड़ा ऐसे rebellious, मतलब तुरंत कोई चीज स्वीकार करने वाली नहीं। So anyway, 4 months after I came to the center, I was in India. बस ये सब तो बहरहाल होता रहा, 4 महीने सेंटर में आती रही लगातार, उसके बाद मैं भारत में हूँ। No, I was not a pakka Brahmin. मैं तो बिल्कुल ही पक्का ब्राह्मण थी नहीं। But I felt that I needed to go to the source in order to understand if this was for me. परंतु मुझे लगा कि मुझे उसके मूल तक पहुंचना है ताकि मैं समझूं कि ये मेरे लिए सही है, यही है मेरे लिए मार्ग या नहीं। For those of you who have been with Baba before 1976, you will remember that there was a big conference in Bombay, as it was in those days, called Divinize the Man.
जो लोग 1974 से पहले यज्ञ से जुड़े हुए हैं उनको शायद ये बात याद होगा कि उन दिनों में एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस हुआ जो मुंबई में हुआ और उसका नाम है टू डिविनाइज मैन, मनुष्य का दिव्यीकरण. And so there was a big group, I mean, maybe about 25-30 who went from London. But I didn't go with them. I went by myself. तो उन दिनों में ये कॉन्फ्रेंस के लिए बहुत बड़ा ग्रुप लंदन से गया, परंतु मैं उस ग्रुप के से साथ नहीं गई, मैं बिल्कुल अपने आप अलग ही गई. It was one of the first big groups of double foreigners. उन दिनों में double foreigners की सबसे बड़ी ग्रुप इस कॉन्फ्रेंस के लिए भारत के लिए निकली थी. But they all knew that I was not, I did not consider myself a Brahma Kumari. So, परंतु वो सभी लोगों को ये यथार्थ पक्का पता था कि मैं अपने आप को बिल्कुल ब्रह्मा कुमारी नहीं समझती हूँ. Right, and the thought was, if the Brahma Kumaris is not home for me, I have my backpack and I will travel around the rest of India. क्योंकि उन लोगों को इसीलिए ये समझते थे ऐसे मेरे बारे में कि अगर मैं मेरा निश्चय नहीं बैठा, अगर मैं स्वीकार नहीं करूंगी तो वो अपना बोरिया बिस्तर बांध लेगी और भारत के दूसरे जगह पे चलने लग पड़ेगी, छोड़ देगी, यहाँ से निकल जाएगी. After the conference, we went to Madhuban and I fell in love with everything about Mount Abu and Pandavavan and the daddies. You felt what? You felt love? I fell in love. Okay, Dan, I just missed that word. Thank you. उस समय वो कॉन्फ्रेंस बॉम्बे में होने के पश्चात हम मधुबन गई, माउंट आबू गई, और वहां मैं क्या बताऊं कि वो पांडव भवन, वो बाबा के कमरा, दादिया, क्लास, सभी चीजों से मुझे प्यार हो गया. I felt I'd come to my grandfather's home. मुझे अंदर से एहसास हो गया कि मैं अपने दादा के घर आई हूँ. Because before this, I wouldn't even look at Brahma Baba's picture. क्योंकि इससे पहले मैं ब्रह्मा बाबा के चित्र भी नहीं देखती थी. Right. And so in Abu, I began to get a sense of Brahma Baba and who and what he was. Abu में मैं ब्रह्मा बाप से जुड़ी, उनके चित्र को देखती रही और फिर उनके बारे में मैं ज्यादा समझ पाई. In that, again, I did not want to call any man God or have a man as a guru. तो मैं फिर भी एक व्यक्ति को, एक शख्सियत को मैं भगवान या गुरु नहीं मानना चाहती थी. Anyway, of course, this was in the days of personal meetings with Baba. ये उन दिनों की बात है जब बाबा से अकेले एकांत में हर कोई मिल सकता था, मुलाकात कर सकता था. So I had my first meeting with Avyakt Bap Dada. तो मैं अपने सबसे पहली अव्यक्त बाप दादा मिलन मीटिंग की उस समय. And the first thing Baba said to me was, have you made up your mind yet? सबसे पहली बात अव्यक्त बाप दादा ने जो मेरे से कही वो है, क्या तुमने अपना मन को मना लिया? And I said no. मैंने कहा जी नहीं. And Baba said, you realize this life is the highest. बाबा ने कहा, क्या तुम समझती हो कि ये तुम्हारा जीवन सर्वोच्च है? And I said, yes, I had realized this life was the highest, but I said to Baba, maybe I'm not the highest. तो मैंने बाबा को बोला, हाँ जी, मैं जरूर समझती हूँ,
कि मेरा ये जीवन सर्वोच्च है पर मैं सर्वोच्च नहीं हूँ. And then Baba said, he held up his, oh no, he didn't hold up his finger then. He said, as long as you're not married, you're the highest. फिर बाबा ने कहा, हाँ, जब तक तुमने विवाह नहीं किया, तब तक तुम सर्वोच्च हो. It took me many years to understand the depth of the meaning of that. इस बात की गहराई को समझने के लिए बहुत साल लग गया मुझे. Now, I did not tell the other students, the other BKs, that my intention was to travel in India, right? मैं actually दूसरे BKs को, बाकी लोगों को बिल्कुल नहीं बताई कि मेरा क्या पूरा plan है, मेरा जो मन की बात है, कि मैं भारत के दूसरी जगह भी जाना चाहती थी. But Baba knew. परंतु बाबा को तो पता है मेरी मन की बात. That's when he held up his finger and he said, "Don't go wandering here and there, or you will lose." बाबा को तो पता है, इसलिए बाबा ने यूं उंगली उठाकर ऐसे बोला कि तुम इधर उधर भटको नहीं, अगर तुम ज्यादा घूमोगी भटकोगी तो ये तुम खो दोगी. It was a little while later, a few days later, that I had the most intense, powerful experience in meditation with a senior yogi that turned everything around. बस कुछ ही दिनों के बाद मेरे को योग में इतनी शक्तिशाली और इतनी गहरा अनुभव हुआ एक बहुत ही वरिष्ठ योगी आत्मा के साथ बैठकर कि मेरे पूरे जीवन की काया पलट गई. complete change, the knowledge fell into place, everything was understood, I experienced Ati Indriya Sukh. And I knew it was God. बस सब कुछ बदल गया उसके बाद. मेरा पूरा सोचने का, समझने का, सब चीजें बदल गई. पूरा परिवर्तन हो गया. तब मेरे मन में ज्ञान, एक एक बात अच्छी तरह मेरे बुद्धि में बैठा और मैं अच्छी तरह सब चीजें समझने लगी. And so then I made और मुझे the decision. पता है कि ये भगवान है. Yeah. It was as if God was saying to me, this is the only way that you are going to get it. बस मुझे जैसे मानो भगवान या सीधा सीधा मुझे कह रहा हो, बस यही तरीका है तुमको ये सब प्राप्त करने का. That I'm not going to get it by churning, but that he had to give me a profound very deep experience. क्योंकि मुझे अपने आप मैं नहीं समझ पाती, जैसे पढ़ना या फिर मनन चिंतन से समझ नहीं पाती थी. उसको पता था, उसने कहा ये सब नहीं, परंतु मुझे तुमको एक बहुत ही ठोस अनुभव से ही समझ सकती हो, स्वीकार कर सकती थी. So then there was the thought that when I go back to England, I will be a BK student, a regular student. फिर यह संकल्प आया, जब मैं वापस जाऊंगी इंग्लैंड, वहां मैं बहुत ही लगातार अच्छे से BK student की तरह बनकर मैं जरूर सेंटर जाऊंगी. But I was also scared. फिर भी मैं बहुत अंदर से डरी हुई थी. That as soon as I go back to England, then maybe I would go back to my old lifestyle. कि जब मैं अगर लंदन वापस जाऊंगी तो शायद मैं अपने पुराने जो जीवन शैली है अगर उसमें ना चली जाऊं वापस. And really, one of the deep sanskars in the soul is of traveling. और मुझ आत्मा में एक बहुत ही आंतरिक गहरी संस्कार है घूमने फिरने की. And so according to drama,
I stayed in India for 5 months. तो फिर ड्रामा अनुसार 5 महीने मैं इधर ही रह गई भारत में. Traveling as a BK. तो BK बनकर मैं भारत में ही इधर उधर अच्छे से यात्रा करती रही. All the other students who came with full faith had to go back to London, and I, the one with no faith, got to stay in India for 5 months. तो इतनी बड़ी ग्रुप जो यूरोप से लंदन से आई थी, वो सभी लोग इतने पक्के निश्चय बुद्धि वाले, वो बाप मिलन के बाद सब वापस चले गए और मैं इधर बिल्कुल मेरे में कोई निश्चय नहीं है और मैं भारत में रह गई 5 महीने. Before leaving Madhuban, again the opportunity to meet Baba personally. And I asked Baba, Baba, will I ever be of any service? मधुबन छोड़ने से पहले मुझे दूसरी बार बाप मिलन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ. जैसे मैं बाबा से मुलाकात कर रही थी तो मैंने बाबा से पूछा, बाबा क्या मैं कभी कोई सेवा कर सकूंगी? Will I be able to do any service? Is it? Exactly. Will I? Because I could not imagine speaking to people. I could not imagine giving a lecture. So I asked Baba, will I ever be of any service? तो मेरे बाबा से पूछा कि बाबा मैं कभी किसी सेवा के काबिल हूँ क्या, क्योंकि मुझे लोगों से बात करने में बिल्कुल कोई अभ्यास नहीं थी, अर्थात मैं नहीं बात कर पाती लोगों से, मिलना क्या मैं कर सकती थी? And so Baba said, if you weren't going to be of any service, you would not be here in the first place. अगर तुम ऐसे कभी कोई सेवा के तुम्हारे अंदर काबिलियत थी ही नहीं, तो फिर तुम यहाँ रुक भी नहीं सकती थी. He said, you do have a part, a heroine part. Could you please repeat? You do have a part, a heroine part, a hero part. A hero part. हाँ, तुम्हें जरूर एक बहुत सुंदर पार्ट है तुम्हारा भी, और फिर वो है हीरो पार्ट का. Yeah. So for 5 months, I traveled in Himachal and Punjab. 5 महीने में हिमाचल प्रदेश और पंजाब के इलाकों में मैं सेवा के निमित्त जाती रही. And mostly under the guidance of Chandramani Daddy. Chandramani Daddy ji ke गाइडेंस में मैं इधर उधर सेवा के लिए गई. And she taught me how to do service. उन्होंने मुझे सिखाया कि सेवा कैसी करनी होती है. So 5 months later, Baba was coming again in Madhuban, and this time it was for the old ones, meaning Bharatwasis, and I got special permission to come again. 5 महीने के बाद जब बाप मिलन हो रहा था, ये विशेष उनके साथ मुलाकात थी जो भारत में वरिष्ठ भाई बहन थे ना, उनसे मुलाकात, और मुझे अचानक का बहुत अच्छी चांस मिल गई बाबा से मिलना, मुलाकात करने की. And there had been such changes from January to May. January मास से मई मास में इतना सारा, बहुत सारी चीजें बदल गई थी. Now there was so much love for Brahma Baba. क्या बताऊं, मुझ में इतना परिवर्तन कि अभी तो ब्रह्मा बाप के लिए मेरे दिल में इतना प्यार है. Because he would come to me in my dreams. क्योंकि इतना प्यार है कि वो मेरे सपनों में भी आते थे. And for me the difference was that Shiv Baba demands your love. Remember me alone, be mine with your mind. Brahma Baba does not demand your love, but he gives so much love. ये इस वजह से है मेरे सपनों में आता था, क्योंकि शिव बाबा क्या है ना, वो डिमांडिंग है, मतलब चाहता था मुझे याद करो, मेरे याद में बैठो, मुझे अकेले को ही याद करो, चलते फिरते याद करो, मुझे ही याद करो, इतना बोलता है, इतना मांगता है. परंतु ब्रह्मा बाप कभी ये नहीं मांगता है कि मुझे प्यार करो. और मैंने ये अनुभव किया कि ब्रह्मा बाप प्यार देता था, बिल्कुल देता था, मेरे से प्यार कभी मांगा नहीं. Yeah. And when I went back to Madhuban,
again the opportunity to meet Baba, right? तो जब मैं मधुबन गई मुझे बहुत सुंदर अवकाश मिला बाबा से मिलने के लिए अवसर Baba knows each one of us so intimately. सच्ची बाबा तो हर एक आत्मा के बारे में बहुत ही नजदीकी से जानता है I was so excited to meet Baba again. मैं कितनी खुश थी बाबा से मिलने के लिए And so Baba gave drishti and then he said, Do you now accept the badge of serviceability? Samjha? Baba ne mere ko drishti di aur fir Baba ne kaha, kya tum abhi seva ka badge ke isko samajhti ho, swikar karti ho? Yeah, because I asked him the last conversation. He started where he ended the last conversation in January. That my question was, will I ever be of service? And so he was telling me, you know, now you see you are serviceable. Sorry. And then he said, your service has reached Baba in the subtle region. पिछले मुलाकात जनवरी में जब हुई थी जहां बाबा ने जो बातें की जहां रुका अभी जब मैं मिली इस मुलाकात में बाबा ने वहां से ही शुरू किया क्या तुम सभी अभी समझ गई हो कि तुम सेवा कितनी सर्विसेबल बन गई हो तुम्हारी सेवा सूक्ष्म वतन तक बाप के पास पहुंची है सो मेनी स्टोरीज ऑफ वेयर बाबा ended the conversation and a year later he started the conversation where he ended it the last time so many stories like that kitne anubhav kitni kahaniyan hai mere paas ki baba ne baat karte karte jahan roka aur agle saal jab hum mile jahan se wo jahan ruka wahi se usne hamari baat cheet hamari vartalap shuru ki main kya batau kitni aisi kahaniyan hai So finally, after 5 months, I'm going back to England again. 5 महीने के बाद आखिरकार मैं वापस इंग्लैंड जा रही हूँ. We were some of the first double foreigners in Bharat, right? And we were treated so well. We were looked after, and you know, wherever I went, just people welcomed us. You know, in every way, but it seemed like as if they were a little bit surprised to see us as well. So, Bharat mein un dinon mein double videshiyon mein hum bas chand log hi the, kuch hi log the, ek chota sa samuh tha hamara. और इस वजह से हम हमको बहुत अच्छा देखभाल करते थे बहुत अच्छा रिसीव करते थे बहुत अच्छी तरीके से रखते थे इतने प्यार से शायद वो हमें देखते देखते आश्चर्य हो जाते थे कि ये लोग बाबा के बन गए करके And I think it was maybe Sister Raj and Amritsar or Premban from Dehradun, both since deceased. I said to them, but Baba told you we were coming. तो मुझे लगता है कि सिस्टर राज अमृतसर की और फिर देहरादून की प्रेम बहन देहरादून की प्रेम बहन और अमृतसर की राज बहन ये दोनों आई मिस द सेंस व्हाट डिड यू से दे आर बोथ डिसीज्ड दे बोथ लेफ्ट द बॉडी अभी दोनों ने शरीर छोड़ दिया था जी And as I say, they were surprised to see the double foreigners, right? And so I said to them, but Baba told you we were coming. Baba's Murlis told you we were coming. वो दोनों भी बहुत ही आश्चर्य लगता था हम लोगों को पर मैं कहती थी अरे इसमें आश्चर्य की क्या बात है बाबा तो पहले ही बोल चुका है कि हम लोग आने वाले हैं करके अपनी मुरलियों में And the sister said, "Oh, but maybe we didn't believe him." शायद हमने बाबा के ऊपर इतना विश्वास नहीं रखे कि सच में आप लोग एक दिन आ जाएंगे करके डबल विदेश
So I returned to England, and I had some toli from Yogini Ben in Mumbai for Daddy Janki. And I went straight from the airport to the center, and I was wearing a sari. मैं बस वापस गई यूरोप 5 महीने के बाद और मेरे हाथ में टोली थी जो योगिनी बहन मुंबई से हैं उन्होंने दादी जानकी जी के लिए दिया था मैं वापस गई मैं एयरपोर्ट से सीधा सेंटर गई और मैं साड़ी पहनी थी राइट एंड डैडी सेड वेयर आर यू स्टेइंग टुनाइट And I said, I'm going to go and stay with my brother lived in London. So Dadi ne pucha, aaj raat ko tum kahan jaake rukoge, kahan ja rahi ho? To maine kaha, London mein mera bhai hai na, uske paas jaungi main. And Dadi, knowing all things, said, but you won't be able to get a bus tomorrow morning for class. Sab kuch jante hue, Dadi ne kaha ki haan, परंतु कल सुबह क्लास में आने के लिए तुमको बस नहीं मिलेगा बिकॉज इट वाज संडे द नेक्स्ट डे वाज संडे एंड द बसेस रन लेट क्योंकि दूसरे दिन तो रविवार था और रविवार के दिन बस वाले भी बहुत देरी से निकलते हैं तो उधर से तुमको बस नहीं मिलेगा आने के लिए एंड शी सेड व्हाई डोंट यू स्टे हियर फॉर अ डे और टू तो क्यों नहीं तुम यहाँ एक दो दिन के लिए रुक जाओ सेंटर पे एंड ऑफ स्टोरी बस कहानी उधर ही खत्म हो गई सो इन द सेंटर एट दैट टाइम इन टेनिसन रोड देयर वाज डैडी सिस्टर सुदेश एंड सिस्टर जयंती दैट्स ऑल बस उन दिनों में उस वक्त दादी सुदेश दीदी जी और जयंती दीदी बस यही थे सेंटर पे टेनिसन रोड पे एंड देन मी बस यू नो द वन हु वाज more rebellious, the one who was, even Baba told me once, he said, Vachitra Gopi. मैं इतना rebellion थी. भाई साहब, आपको मुझे मदद करना पड़ेगा. Rebellion का हिंदी का पूरा अच्छा सा आप बताइए शब्द क्या है? Vachitra means unique. No, I understand Vachitra. But the rebellion, I want to put it... He said, was a rebellion. मतलब बहुत aggressive थी इतना no, not aggressive. No. Rebellion means that you don't accept things. That you go according to your own drum. You follow the beat of your own drum. मतलब बागी बोलते हैं ना बागी. बागी है. बड़वाखोर गुजराती में बड़वाखोर बोलते हैं बागी टाइप. विरोध करने वाले से. क्रोध नहीं करती थी क्रोध करने बागी हाँ हाँ बिल्कुल क्रोध नहीं विरोध लाइक यू फॉलो योर ओन स्टफ बट यू डोंट एक्सेप्ट दैट्स राइट यू डोंट लाइक आई सेड एट द बिगिनिंग माय नेचर वाज नॉट टू जॉइन अ ग्रुप और टू बी रिचुअलिस्टिक यू नो दैट यू नो एंड speaking of that, till today, it is one of the things that I love about Baba's teachings. The very first lesson, which says that the original nature of all souls is the same, but no two of you are identical. I'm sorry, continue. Go. इसी वजह से मुझे बाबा के ज्ञान की ये बातें मुझे बहुत अच्छे लगते हैं शुरुआत के दिनों में ही मैंने सुना बाबा का ये ज्ञान की ये बातें कि तुम सभी के सभी आत्माओं के मूल गुण बिल्कुल सेम हैं परंतु तुम एक दूसरे से बिल्कुल मिलते जुलते नहीं हो तुम सब लोगों के मूल गुण एक ही है पर तुम सभी एक नहीं हो यू आर नॉट आइडेंटिकल यस एंड सो बाबाज वे ऑफ टीचिंग इज सो सुपीरियर बाबा का सिखाने का तरीका बहुत ही ऊंचा है ट्रेडिशनली एंड यू नो इट इन इंडिया टू
the old fashioned way of educating children was to push knowledge into them. भारत का पुराना तरीका सांस्कृतिक तरीका कहे परंतु जो पहले से ही सिखाने का जो तरीका है बच्चों को वो बहुत ही ज्ञान को जबरदस्ती अंदर डालने का तरीका था. You know, by repetition, and not just in India, it was the same where I grew up, that you forced children to learn, that you... ये तरीका केवल भारत में ही नहीं था. जहां से मैं हूँ, यहाँ भी, इस जगह में भी, बच्चों को सिखाने का तरीका बहुत ही जबरदस्ती थे, जोर से, मतलब जैसे कि आप कहते कहते रुक गए कि बात बात रिपीट करते हुए सिखाने का तरीका होता है. And so I think the real meaning of the word education, I think, is to draw out, is to draw forth. इसलिए मैं समझती हूँ education मतलब विद्या को अर्जन करने का तरीका है अंदर से बाहर. To draw out, O-U-T, out. O-U-T, out. So अंदर से बाहर निकालने का तरीका है. And so Baba knows that inside this soul there is a deity, there is an angel. And so by his love and by his teaching, he helps us to re-emerge that. So Baba ko to pata hai ki andar hi andar hum sab devta hai, farishte hai. Isiliye Baba ka tarika hai कि वो अंदर से हमारे उस असली स्वरूप को उजागर करने का. And in this way too, the realization that Baba is the father of all souls and not just, you know, of those from Hinduism. When he teaches us about angels, about becoming an angel. And so we may not initially relate to the idea of deities, but in our different religions, we do relate to angels. And so Baba's the father, the mother of the angels. तो बाबा हमें वो हमारी जो असलियत है अंदर उससे अवगत करा के वो हमारा आंतरिक यथार्थ स्वरूप को उजागर करने की रिमाइंडर देता है. तो बाबा का ये जो तरीका है खास करके सिखाने की ये जो बात है विशेष भारत में हिंदू धर्म में देवता है करके कहेंगे परंतु हम जब पाश्चात्य देश से हैं देवता ही इतनी तुरंत जब बोलेंगे कि आप देवता हो या देवता बनने वाले तुरंत हम नहीं मान सकते परंतु एंजल को जरूर मान सकते हैं. इसलिए बाबा हमारे अंदर एक एंजल को जागृत करते हैं उस वो बातें हमको एंजल की तरह पहचान कर हमको वो खुद को वो पहचान देते हैं. तो हम सब एंजल्स को जरूर मानते हैं और कनेक्ट हो पाते हैं. बाबा एंजल का माँ है और एंजल एक पिता भी है. And even though I have the feeling, the very deep feeling of Sakar Baba. Yet it was Avyakt, subtle Baba, angelic Baba who gave birth to all of us since 1969. और मैं अंदर से बहुत अच्छा ज्यादा अनुभव करती हूँ साकार बाबा के साथ भी अव्यक्त बाबा के साथ भी और 1969 की से तो हम बहुत ही नजदीकी से बाबा को अव्यक्त बाबा को अनुभव करते हैं. So then for 6 years, 1977 until 82, I lived with Daddy. उसके बाद 6 साल तक अर्थात 1982 तक मैं दादी के साथ सेवा करती रही. And I would have to say this has been my greatest fortune to have been with Daddy for all those years. बस मैं क्या कह सकती हूँ मैं यही बोल सकती हूँ कि मेरे जिंदगी के सबसे ज्यादा सबसे बड़ा भाग्य दादी जी के साथ रहकर सेवा करने का हुआ. And Daddy too with this
ability to see the hearts of people. दादी भी एक बहुत ही अनोखी विशेषता है कि वो दूसरों के दिलों को जानती है, देख सकती है. So then after in 1982 there was a businessman who wanted a center in his city, which is here in Florida. And Daddy sent me again. She sent me for 1 month. उसके बाद एक व्यापार. So this is just a very little synopsis, none of the detail, very much of the detail of 45 years. But we understand it. But sister, you mentioned that you served in Himachal Pradesh and Punjab in the direction of Dadi Chandramani. So here's a question. In Himachal Pradesh, they have hardcore Hindi language. So how did you do that service with English? No, there was the sister who was running the center at that time. She spoke English. Okay. Yeah, and so she translated. Okay, otherwise... But remember, it was very minimal service. Hmm. You know, whether I was, but it was still to see a Westerner in a sari and advocating these things, it was like a novelty. It was a novel thing for people. Sure. So, I asked you, when you told me first, कि आपने पंजाब और हिमाचल में सेवाएं प्रदान की है, तो मैंने पूछा कि आपने हिमाचल में कैसे सेवाएं प्रदान की, क्योंकि वहां तो बिल्कुल हिंदी चलती है और वो लोग हिमाचल वाले इतने पढ़े लिखे नहीं होते वास्तव में. तो बहन ने कहा कि नहीं, लेकिन जो सेंटर इंचार्ज थी, जो भी सेंटर पे आप गए होंगे, तो वो जरूर इंग्लिश जानते थे. और उस वक्त उस जमाने में कोई फॉरेनर्स आवे और वाइट साड़ी पहने, ये एक बहुत नॉवेल्टी की बात हुआ करती थी वास्तव में. आज भी इट्स इवन टुडे इट्स नॉवेल्टी सिस्टर. इफ यू आर यस इवन टुडे इट्स नॉवेल्टी इफ यू आर वेयरिंग व्हाइट साड़ी एंड मूविंग इन द मार्केट ऑफ इंडिया. ओके देन इट्स अ नॉवेल्टी. एंड व्हाट वी सी मोर एंड मोर इज सर्टेनली इन द वेस्ट इवन इंडियन वुमेन आर नॉट वेयरिंग साड़ीज एज मच एज दे यूज्ड टू. ओके So, sister, now it's a time to sit in silence, but I would like to introduce you with our sister Champa Ben. See, this is Champa Ben. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti, Benji. Om Shanti. Kemcho. Ajama, Kemcho. गुजराती में कहते आओ जो दोबारा आना. She is welcome. Gujarati. She's saying what? Welcome. She is saying welcome. Thank you. In Gujarati, we say आओ जो means welcome. आओ जो. Yeah. I'm so you know when I was in living in Tennyson Road. As mentioned at first, it was just Daddy and Sudesh, Janti Ben and myself. And the next person who came to live in Tennyson Road was Jyoti Ben, who's now in Dubai. And so Jyoti Ben and I had a lot of very good experiences in Tennyson Road. Those were our days of childhood. Okay, Jyoti Ben has also shared her experiences with us. She had four sessions for great experiences and long. Yeah. So she has four sessions and that really nice. Okay. Yeah. Can we sit in a silence for a few seconds? Then sure. Okay. But before that, sister, I would like to show you something. I would like to show you your video. Would you like to watch it? What video? Wait. I'm going to show. You are taking drishti from Dadi, taking drishti and toli from Dadi. Old memory I have. Oh, wow. Where did she get that?
Isn't it a surprise for you? Yes, that's a surprise. Have you watched ever this video? No, I've never seen that. Okay. Where did you get it? You have archives. I have lots more like this. Wow. Let's sit in silence for a few seconds, okay? Sure. Thank you so much. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. Peaceful soul. Om Shanti.